हेलो एवरीवन, सो लेट्स मेक अगेन समोसा मसाला पूरी। सो जल्दी समोसा पे सारा कुछ गार्निशिंग करके और उसमें मसाला डालते हैं जो इतना टेस्टी एंड स्वादिष्ट होता है, मतलब पूछो मत। मतलब बोलते ही मुंह में पानी आ जाएगा, इतना टेस्टी था। उसके बाद हम लोग पानी पूरी का पानी जलजीरा वाला डालते हैं, खट्टा मीठा, जो बहुत ही टेस्टी एंड मीठा। और उसके बाद हमारा बन के रेडी हो गया है, जो खाने में इतना औसम था कि मतलब पूछो मत। चटपटा, क्रिस्पी एंड स्पाइसी, औसम। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं, बाय बाय।